हेलो दोस्तों, आप सभी को मेरे इस यूट्यूब चैनल पे बहुत बहुत स्वागत है। मैं हूं आपका दोस्त दल प्रताप सिंह। आज का जो हमारा टॉपिक है वो है तसिम DMR। दोस्तों, वीडियो को स्टार्ट करने से पहले अगर आप हमारे चैनल पे नए हैं तो पहले आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन घंटी को दबाइए ताकि इसी तरह नए नए वीडियो अब तक अपडेट होता रहे। तो दोस्तों, चलिए वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। दोस्तों, आज का हमारा टॉपिक क्या था? तसिम DMR। दोस्तों, ये सिर्फ एक कफ सिरप है जो खांसी में काम आता है। दोस्तों, ये मतलब कि अब ठंडी में सर्दी जुकाम का ज़्यादा शिकायतें मिल रहा है, तो दोस्तों उसी के बारे में आज हम आपको बता रहे हैं। ज़्यादातर खांसी आता है, तो दोस्तों तसिम DMR खांसी के लिए सबसे बेटर सिरप है तो सिर्फ बहुत 3-4 तरह की हैं, जैसे तसिम DMR तो वही है, जेडेक्स है, बेनाडिल है, फेंसिडिल है, स्कफ है और बहुत सारा टोरेक्स सिरप है, बहुत सारे हैं। लेकिन हम बात करते हैं तसिम DMR की। दोस्तों, ये सिरप एक कफ सिरप है जो खांसी में बहुत अच्छा काम करता है। इसमें इसका अगर फार्मूला की बात करें तो डेक्सामेथासोन, सिट्रीजिन, यानी फैंटास्टिक एस्ट्री, बहुत सारे फार्मूला हैं इसमें और खांसी के लिए सबसे बेटर सिरप है। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और जो भाई अगर हमारा वीडियो पहली बार देख रहे हैं तो कृपया वो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन घंटे को जरूर दबाएं ताकि इसी तरह नए नए वीडियो अब तक अपडेट होते रहे। तो दोस्तों, हम बात क्या कर रहे थे? तसिम DMR की, खांसी के लिए, है ना। तो दोस्तों, तसिम DMR कफ सिरप है लेकिन बहुत अच्छा सिरप है। दोस्तों, अगर इसकी बात करें साइड इफ़ेक्ट की और लाभ की, तो दोस्तों इसको पीना कैसे है, इस सिरप को हम आपको ज़रूर बताएंगे। दोस्तों, ये सिरप सुबह शाम लेना है। ये सुबह शाम दोपहर 3 टाइम लेना है और सिरप पीने के बाद आधे घंटे कुछ नहीं खाना पीना है, ना पानी ना गुटखा, कुछ भी जो खाना पीना रहेगा आप सबसे पहले खा लीजिए। सिरप पीने के बाद आधे घंटे कुछ भी नहीं। दोस्तों, चाहे सुबह हो, चाहे शाम हो, चाहे दोपहर हो, आधे घंटे सिरप पीने के बाद आधे घंटे कुछ भी नहीं खाना है ताकि सिरप गले में लगे रहे। दोस्तों, अगर आप सर्दी जो वो क्या कहते हैं खांसी है और इसके साथ अगर आपको हल्का सर्दी जुकाम है तो सर्दी जुकाम का टेबलेट लेना पड़ेगा, तभी खांसी कंट्रोल होगा। अगर खांसी के साथ साथ अगर आपको सर्दी जुकाम भी है तो सर्दी जुकाम की पहले टेबलेट लेना पड़ेगा, फिर खांसी का सिरप लेना पड़ेगा। अगर सर्दी जुकाम में तो आप पहले सर्दी जुकाम के टेबलेट खा लीजिए। टेबलेट खाने के बाद आधे घंटे बाद सिरप पी लीजिए और सिरप पीने के बाद आधे घंटे कुछ भी नहीं खाना पीना है, ना लौंग ना सुपारी, कुछ भी नहीं। तो दोस्तों, तसिम DMR बहुत अच्छा सिरप है और बहुत सारे सिरप हैं, टोरेक्स है, फेंसिडिल है, स्कफ है, बेनाडिल है और बहुत सारे हैं और है ना, और बहुत सारे सिरप हैं। तो हम सबसे ज़्यादा ये भी है, इसके इसी के नाम पर एक और छोटा आता है, ये बड़ों के लिए, पेडियाट्रिक यानी बच्चों के लिए आता है तसिम DMR। ये तसिम DMR बड़ों के लिए है, एक तसिम DMR छोटा भी होता है। वो ऐसे कहा जाता, पेडियाट्रिक ऐसे कुछ नाम है उसका, मतलब कहते हैं, बाकी फार्मूला है और नाम ही दिया है। तसिम DMR है, कफ सिरप वो भी है, बट उसमें ये छोटे बच्चों के लिए दिया जाता है। तो दोस्तों, हमारा ये वीडियो आपको लोगों को कैसा लगा है, और वीडियो पसंद है तो यार सब्सक्राइब करना जरूर ना भूलिएगा। और पसंद है हमारे चैनल, ये हमारा वीडियो पसंद है तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन घंटी को जरूर दबाएं। दोस्तों, एक और बात कहनी थी, अगर मेरे से छोटा मोटी गलती हो जाता है आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर रह दीजिए ताकि मैं अपना जो बोल चाल उसको सुधार सकूँ। और दोस्तों, अभी पहला बार है, और दोस्तों आप लोग चैनल को जरूर सब्सक्राइब करिए और बेल आइकन घंटी को जरूर दबाएं। चलिए दोस्तों, चलता हूँ। जय जोहार, जय सेवा।